So welcome to the another video lecture on invertebrate palaeontology. We will discuss today trilobita and classification evolution part. So let's get started. So now trilobita has been classified on the basis of various bases classified by Beecher. That the bases are ontogeny, as shown by various stages of the growth. Ontogeny means when we tracing the life history of an individual organism and then we are commenting on the ecology or life habitat or modes of life, and then the nature of cephalon or pygidium or both, as we will compare the size of the pygidium and cephalon, that is the macrophagus, isophagus, heterophagus or macrophagus, so or aphagus. Aphagus means there is no presence of pygidium. Then the nature and position of the facial suture, number of thoracic segments, and nature and absence of presence and absence of eyes. So these are the five criteria on which we are trying to classify the trilobita in different suborders. So the first very first order is named Agnostida, and the characteristic features are the eye. These are small, eyeless, and isophagus. Isophagus means the size of the cephalon and pygidium is almost equal, and the absence of facial suture. This is the characteristic features of order Agnostida, and the number of segments in thorax are 2 to 3, and the example is Agnostus, and it ranges from lower Cambrian to Ordovician. So this is the characteristic features of order Agnostida, and we will see all the characteristic feature in this manner, whether they are larger or smaller, eyes present or absent, either the nature of pygidium and cephalon and the size of both of them, and the presence or absence of facial suture, then the number of thoracic segments, and then example, and then the age of the particular order. So now the second order is Eodicida. So these are isophagus. Again, isophagus means the size of the cephalon and pygidium is of equal, and then the facial suture is protoparian type of suture. If you have seen the previous part of the trilobita, you have seen various type of facial suture in trilobita, in which one of the following is protoparian. So eyes may be present or may not be present, this may be the case. And the example is Eodiscus, and the age of this order is middle, lower to middle Cambrian, right? Then the next order is Properia. Obviously, बात है कि इसमें जो facial suture होगी वो कौन सी होगी? Properian, right? And eyes are present. Example is Phacops, Calamine. Age is Ordovician to Devonian. इसके एज आप ध्यान में रखेंगे, Ordovician to Devonian. Then the order is Opisthoparia. Obviously बात होगी इसमें भी the facial suture will be Opisthoparian suture. These are Microphagus. In Microphagus का मतलब है the size of the pygidium is much smaller than the size of the cephalon. Then the thoracic segments are numerous, and the example is Pyrodactyloid. Age is lower Cambrian. Age is lower Cambrian to Permian. So इसके range काफ़ी अच्छी खासी है. देन द ऑर्डर ओली नेलिडा, ठीक है, इसको मेसोनेसिडा भी बोलते हैं, ध्यान रखेंगे, मेसोनेसिडा. देन इसके जो करेक्टरिस्टिक फीचर है वो आपका क्या है, लार्ज सेफलोन. लार्ज सेफलोन हो गया तो इसका मतलब क्या है, ये माइक्रोफाइगस होगा, है ना. देन आइज आर लार्जर, द थोरेसिक सेगमेंट्स इज 27 to 30, एंड दिज आर माइक्रोफाइगस. सो ये आप ध्यान में रखेंगे. नाउ वी विल सी द इवोल्यूशनरी ट्रेंड्स ऑफ ट्राइलोबाइटा. The evolutionary trilobita, trend of evolution in trilobita has been observed on two bases, that is structural modification or adaptive modifications. ठीक है, so adaptive modification is to enhance the lifestyle of any organism, and structural modification is to perform better the day to day life activities, right? So there are two types of evolutionary trends in trilobita, basically structural modification and adaptive modification. In structural modifications, we see the changes in glabella, change in eyes, change in thorax, change in pygidium, in order to enhance its efficiency, right? In efficiency in terms to do the day to day life activities in a better manner or in precise manner,
राइट. सो चेंज इन ग्लेबुला इज जो लोअर फॉर्म्स थी, प्रिमिटिव फॉर्म्स थी, उसके अंदर ग्लेबुला प्रेजेंट था. ग्लेबुला के अंदर फरोज प्रेजेंट थे, डिस्टिंक्ट प्रेजेंट थे, डिस्टिंक्ट फरोज वर प्रेजेंट इन ग्लेबुला. देन टाइम के साथ साथ क्या हुआ कि ये जो फरोज हैं वो धीरे धीरे डिसअपियर होने लगे और दे गिव राइज टू द स्मूथ फरोज. इसको अपन इस डायग्राम से देखते हैं. जैसे ये ए बी सी डी आपको चार डायग्राम दिख रहे होंगे. इसमें इसमें ए में आपको क्या दिख रहा होगा, दीज आर द ग्लोबुलर फ्रोज, दीज आर द ग्लोबुलर फ्रोज. देखेंगे धीरे धीरे टाइम के साथ में ये फ्रोज है यहाँ से डिसअपियर होना चालू हो गए. फिर यहाँ पे सी में ये सिर्फ एक ग्लोबुलर फ्रोज प्रेजेंट है, ठीक है. और डी में क्या हुआ, ये जो लास्ट ग्लोबुलर फ्रोज था ये भी आउट हो गया. तो देख रहे होंगे धीरे धीरे स्मूथनिंग ऑफ द ग्लोबुला टेकिंग प्लेस, ठीक है. तो ग्लोबुलर फ्रोज जब आपके डिसअपियर हुए तो हुआ क्या, ग्लोबुला विल बिकम मोर स्मूथ, ठीक है. तो ये इसका एक पॉइंट है. उसके बाद ठीक है, जब ग्लोबुला स्मूथनिंग होगा तो इन ऑर्डर जब ग्लोबुला की स्मूथनिंग होगी तो क्या होगा, सिफलोन की जो इंटायर आउटलाइन है वो भी क्या होगी, इफ़ेक्ट होगी, ठीक है. तो इनिशियली क्या हुआ कि आपकी जो ग्लोबुला की शेप थी वो क्या थी, ट्रायंगुलर थी, पॉइंटेड एंटीरियर. देन क्या हुआ, धीरे धीरे रेक्टेंगुलर शेप आई, यूनिफॉर्मिटी इन विड्थ. देन क्या हुआ, ये जो वाइडनिंग एट द एंटीरियर साइड, ठीक है. और फिर क्या हुआ, द एंटीरियर साइड जो है, एंटीरियर एंड इज बिकम मोर वाइडर देन द पोस्टीरियर एंड, ठीक है. तो ये क्या हुआ, स्फेरॉइडल, करीब करीब स्फेरॉइडल शेप इसकी आई, जो इसको फ्लोट करने में इजी करता है, ठीक है. जब एनिमल फ्लोटिंग करेगा तो स्मूथनिंग ग्लोबुला होगा, स्फेरॉइडल शेप होगी, तो वो क्या करेगा, उसको इजीली फ्लोट करने में हेल्प करेगा, ठीक है. तो ग्लोबुलर फ्रोज गए, ग्लोबुलर फ्रोज गायब हुए, तो उससे क्या हुआ, इसकी स्मूथनिंग हुई ग्लोबुला की. ग्लोबुला की स्मूथनिंग लीड्स टू द चेंज इन इंटायर आउटलाइन ऑफ द सेफलोन, ठीक है. सेफलोन के आउटलाइन में कैसे चेंज हुआ, पहले ट्राइंगुलर था, फिर रेक्टेंगल हुआ, फिर ऑब्लेट शेप हुआ, फिर ये स्फेरॉइडल शेप हुआ, ठीक है. इसमें हो क्या रहा है, बेसिकली एंटीरियर इज़ वाइडनिंग विद रिस्पेक्ट टू पोस्टीरियर एंड. यहाँ पे देखेंगे कि पोस्टीरियर है वो आपके एंटीरियर एंड से ज़्यादा वाइड है, यहाँ पे यूनिफॉर्म है, यहाँ पे एंटीरियर ज़्यादा वाइड है पोस्टीरियर के कंपेरिजन में, ठीक है. तो ये ग्लोबुला के अंदर चेंजेज आए, इसको आप यहाँ पे थ्योरी के फॉर्म में लिखा हुआ आप पढ़ेंगे समझ में आ जाएगा. फिर चेंजेस इन आइज, ठीक है. आइज में चेंज आने का पॉइंट क्या है, ज़रूरत क्यों है, क्योंकि साइट डिफरेंट रीजन्स के अंदर डिफरेंट साइट रिक्वायरमेंट होती हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग मॉडिफिकेशंस होता है. जैसे दे लिव्ड इन लो लाइट इंटेंसिटी इन डीप वाटर कंडीशन और ब्रोइंग मोड ऑफ लाइफ, तो ये दोनों कंडीशन में आपको क्या चाहिए, विजन बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, विजन की कम ज़रूरत है. तो दिस फर्स्ट टू कंडीशन विल लीड्स टू द डिसइंटीग्रेशन ऑफ द आइज और लॉस ऑफ द आइज ड्यू टू डिसइंटीग्रेशन. तीसरा क्या है, शेलो वाटर कंडीशन में क्या होगी, इंटेंस लाइट कंडीशन होगी, तो इसको क्या है, बड़ी बड़ी आंखें चाहिए ताकि ये चारों तरफ देख सके. चारों तरफ देखने के लिए क्यों ज़रूरत है, क्योंकि शेलो वाटर कंडीशन में जो डेंजर है वो हर डायरेक्शन से अप्रोच कर सकता है. हर डायरेक्शन से डेंजर अप्रोच करने का मतलब क्या है कि शेलो वाटर कंडीशंस में होंगे तो वहाँ पे जो प्रेडेटर्स स्कैवेंजर्स होंगे वो ज़्यादा होंगे, ठीक है. तो वो जो लार्जर अदर ऑर्गेनिजम्स हैं दे विल टेक देम इन टर्म्स ऑफ फूड, ठीक है. सो ए पीक इवोल्यूशन, यहाँ पे ए पीक इवोल्यूशन इन इज सीन इन एजिलेना. आइज के रेस्पेक्ट में बात करें, वहाँ पर लार्ज हेमिस्फेरिकल आइज थी जो इंटायर चिक रीजन को इसने कवर कर लिया था, और इसने क्या किया, हर रीजन हर डायरेक्शन के अंदर इसको विजन प्रोवाइड किया, जिससे ये हर डायरेक्शन से अप्रोच करने वाले डेंजर से डेंजर को देख सके और अपने आप को बचा सके, ठीक है. इसके बाद में चेंज इन थोरेक्स. प्रिमिटिव फॉर्म्स में जो ट्राइलोबाइट्स थे दे हैव लार्ज नंबर ऑफ थोरेसिक सेगमेंट्स ऑल मोर देन 45 एंड एग्जाम्पल इसका ओलिनेलिस है. विद एडवांसमेंट ऑफ पेलियोजोइक एरा ए मार्क रिडक्शन इन नंबर ऑफ थोरेसिक सेगमेंट टुक प्लेस अप टू 2 to 3. एग्जाम्पल इसका क्या हो जाएगा, एग्नोस्टस, ठीक है. फिर क्या हुआ, चेंज इन पाइजेडियम. सक्सेसिवली क्या हुआ, जो प्रिमिटिव फॉर्म्स थी उसमें पाइजेडियम तो एब्सेंट था, ठीक है. लेटर ऑन क्या हुआ, इसका एग्जाम्पल क्या है, नेवाडिया, पाइजेडियम एब्सेंट, ठीक है. इसको क्या बोलते हैं, एपाइगस कंडीशन. व्हेन द पाइजेडियम इज एब्सेंट इट इज़ कॉल्ड एज एपाइगस, ठीक है. यहाँ पे लिखा हुआ है एपाइगस कंडीशन.
उसके बाद में क्या हुआ, थोरेसिक सेगमेंट्स हैं वो फ्यूज्ड हुए, फ्यूज्ड होने की वजह से वहाँ पे पाइजीडियम बना। पाइजीडियम जो इनिशियली बनेगा वो क्या होगा, माइक्रोफाइगस, देन सक्सेसिव सेगमेंट्स ऑफ फ्यूजन ऑफ सेगमेंट्स ऑफ द थोरेक्स टेकिंग प्लेस एंड गिविंग राइज टू द पाइजीडियम। ठीक है, तो क्या होगा, धीरे धीरे माइक्रोफाइगस, हेट्रोफाइगस, आइसोफाइगस, मैक्रोफाइगस कंडीशन बनती चली जाएंगी। तो यहाँ पे अपन देख रहे हैं देर इज ए सम सॉर्ट ऑफ सर्टेन प्रोसीजर ऑफ फॉर्मेशन ऑफ पाइजीडियम। पाइजीडियम बन कैसे रहा है, थोरेसिक सेगमेंट के फ्यूजन से। ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, एक प्रोसेस है, पर्टिकुलर प्रोसेस है। सो दिस इज कॉल्ड कोडलाइजेशन, द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ पाइजीडियम थ्रू फ्यूजन ऑफ द थोरेसिक सेगमेंट्स, दिस इज कॉल्ड कोडलाइजेशन। एंड द एनल अपर्चर ऑफ द पाइजीडियम इज कॉल्ड टेल्सन। ठीक है, और पाइजीडियम काम क्या करता है, एज ए प्रोपेलर की तरह काम करता है ये। ठीक है, इसके बाद में अडेप्टिव मॉडिफिकेशंस में क्या जनरली अपन डिस्कस करते हैं, ट्राइलोबाइट्स आर कॉमनली फाउंड इन आर्जिलिसियस रॉक्स। ठीक है, एंड वेरी अनकॉमन इन सैंडस्टोन एंड कोर्स ग्रेन रॉक। ये क्या सजेस्ट करता है कि दे वर बॉटम डेवलिंग एनिमल्स। ठीक है, तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद में जियोलॉजिकल डिस्ट्रीब्यूशन में बस इतना सा आपको ध्यान में रखना है कि ट्राइलोबाइट्स केम इन टू एग्जिस्टेंस इन कैम्ब्रियन, मैक्सिमम डेवलपमेंट अटेंड इन ऑर्डोविशियन, इट्स नंबर स्टार्टेड रिड्यूसिंग फ्रॉम द सिलूरियन टाइम। ठीक है, ऑनवर्ड्स रेयर इन कार्बोनिफेरस एंड देवर एक्सटेंट इन दे बिकम एक्सटेंट इन परमियन, और ओल्डेस्ट नॉन ट्राइलोबाइटा इज नेवाडिया। ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। एक डायसिस एंड ओंटोजेनी, देखो ग्रोथ एंड ग्रेड एंड ग्रोथ ऑफ एनिमल्स में क्या होता है, ग्रोथ कई तरीके से एनिमल करता है, एग्लूटिनेशन से करता है, सिक्रेशन से करता है, मोल्टिंग से करता है। तो मोल्टिंग इज ऑल्सो नोन एज एक डायसिस। ठीक है, तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्जाम्स में पूछा गया है कि ट्राइलोबाइट्स कौन से प्रोसेस से ग्रोथ शो करता है, तो दैट इज़ योर एक्डाइसिस। ठीक है, ओंटोजेनी मैंने पहले भी डिस्कस किया है कि व्हेन वी ट्रेसिंग द लाइफ हिस्ट्री ऑफ एन इंडिविजुअल फ्रॉम ए पॉपुलेशन एंड देन वी आर कमेंटिंग ऑन इट्स फिजिकल बिहेवियर, दैट इज़ योर ओंटोजेनी। ठीक है, तो ये आप ट्राइलोबाइटा की जो लाइफ है वो एक एग से स्टार्ट होती है, देन लार्वा यहाँ से हैच आउट होता है, एंड लार्वल स्टेज ऑफ द ट्राइलोबाइट्स ग्रू थ्रू पीरियोडिक मोल्टिंग। ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। जैसे स्नेक होता है तो स्नेक अपनी कैंचुली को बार बार अडोप्ट करता है, आउट करता है, अडोप्ट करता है, रिमूव करता है, नई कैंचुली बनाता है इन ऑर्डर टू अकोमोडेट द स्पेस फॉर द ग्रोइंग इंटरनल ऑर्गन्स। तो ऐसे ट्राइलोबाइट भी क्या करता है, मोल्टिंग की प्रोसेस से अपने आप को ग्रो करता है, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, एग्डाइसिस। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट फॉसिल्स हैं जैसे एग्नोस्टस, ट्राइन्यूक्लियस, ओलिनिलस, पेरोडाक्साइड, ओलिनस, कैलिमिन, एसफस, फेकप्स, फिलिपिस, पुरिटस। ठीक है, तो ये आप देख लेंगे, ये आपके काम आ जाएगा। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो लेक्चर एंड ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर एग्जामिनेशंस।